हेलो फ्रेंड, वेलकम माय यूट्यूब चैनल जेट एंड पावर टूल्स। ये 2510 रंदा मशीन है, प्लेनर मशीन जिसे हम बोलते हैं। इसका आर्मेचर ख़राब है, आर्मेचर नहीं सॉरी, इसकी कॉइल ख़राब है। देखिए ये चिंगारी कर रही है बुरी तरीके से। इसे हम खोल के देखते हैं, जिस तरीके से ये चिंगारी कर रही है उस तरीके से हमें इसकी कॉइल ख़राब लग रही है। अब हम पहले इसके कार्बन खोल लेंगे पीछे से। ये एक साइड का कार्बन है, हम कार्बन इसके खोल लेंगे दोनों। दूसरी साइड का कार्बन भी खोल लेंगे हम। कार्बन हमारे खुल चुके हैं। अब हम इसके अगले से चारों पेज खोल लेंगे। चार नहीं 5 पेज होते हैं, पांचों पेज खोलकर हम इसके आर्मेचर को बाहर निकालेंगे और इसकी कॉइल को देखेंगे और चेक करेंगे। कॉइल के आरपीएम चेक करेंगे हम कि इसकी कॉइल करंट पूरा दे रही है या नहीं दे रही है। उसके बाद में हम इसकी कॉइल को बदल देंगे। अगर इसके कॉइल के आरपीएम कम होंगे तो हम इसके कॉइल को चेंज कर देंगे।
ठीक है।